तो गाइस ये जो प्रॉब्लम है सबको हो रही है। एक प्रॉब्लम, कौन सा प्रॉब्लम है मैं बताने जा रहा हूँ। ये व्हाट्सएप पे ज़्यादा चल रही है। हाँ, व्हाट्सएप पे ज़्यादा चल रही है। अगर आप व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हो तो आपके पास एक बार तो ज़रूर हुआ होगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। कौन सी प्रॉब्लम है? नोटिफिकेशन आने के बाद एक साउंड आती है, एक आवाज़ आती है, हाँ नोटिफिकेशन आया है ऐसा। तो कुछ लोगों के पास ऐसा भी हो रहा है, नोटिफिकेशन आ रही है, शो नहीं हो रहे। जब ऐप में जाते हैं तब आती है। अदर ऐप हम यूज़ करते फेसबुक, इंस्टाग्राम, कुछ कोई भी ऐप यूज़ करते वक्त वो नोटिफिकेशन नहीं आती। तो उन लोगों के लिए भी ये बहुत ही बढ़िया वीडियो है। तो आपको नोटिफिकेशन शो नहीं होता है तो इस वीडियो को लास्ट देखना, क्योंकि मैं इस वीडियो पे बताने जा रहा हूँ, आपको दिखाने जा रहा हूँ आप कैसे कर सकते हो, ये सॉल्व कैसे फेस कर सकते हो, है ना। तो स्टार्ट करते हैं। हेलो गाइस, मैं हूं आइफ खान और आप देख रहे हो आइफ खान 25 यूट्यूब चैनल। तो जैसे मैंने शुरुआत में बताया था आप लोगों को, आप व्हाट्सएप नोटिफिकेशन को आप कैसे फेस कर सकते हो। आवाज़ नहीं आती है, जो डिस्प्ले पे शो नहीं होती है, आपकी स्क्रीन ऑफ होती है तो वहाँ पे भी नहीं दिखाते। तो ये सभी प्रॉब्लम आप फेस किया होगा। अगर फेस कर रहे हो तो ये वीडियो लास्ट देखना, क्योंकि अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और हमारी जो चैनल की फैमिली है वहाँ पे ज्वाइन हो जाओ। ऐसे ही इंटरेस्टिंग और वीडियोस आपको देखने को मिलेगा रोज़। और तो मैं वीडियो बनाने में लेट हो गया था 2-3 दिन, क्यों वो आपको बता दूंगा मैं किस लिए लेट हुआ था वीडियो डालने में। तो मैं कोई प्रॉब्लम पे था, तो इसलिए वीडियो नहीं डाल पाया, सॉरी गाइस। तो मुद्दे की बात करते हैं, कैसे किया जाता है व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड के बारे में। तो उसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हो वो मैं स्क्रीन रिकॉर्ड पे दिखा दूंगा। तो स्क्रीन रिकॉर्ड को ऑन करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, व्हाट्सएप पे जाना है। तो मैं व्हाट्सएप को कर लिया ओपन। तो यहाँ पे 3 डॉट का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, 3 डॉट पे क्लिक करना है। उसके बाद सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है नोटिफिकेशंस। तो नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। तो उसके बाद नोटिफिकेशन टोन्स एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सबसे पहले वहाँ पे क्लिक करो। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑडियो सेलेक्ट करने के लिए आपकी जो भी रिंगटोन देना है, नोटिफिकेशन आने के बाद जो बाजेगा उस वो ही सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है। तो हम क्या करेंगे, म्यूज़िक पे अप्लाई करेंगे। तो म्यूज़िक पे आने के बाद यहाँ पे ढेर सारे म्यूज़िक देखने को मिलेगा। तो यहाँ से म्यूज़िक भी दे सकती हो। तो फिलहाल मैं म्यूज़िक नहीं लगाऊंगा। तो मैं यहाँ पे ऑनलाइन से कुछ रिंगटोन दूंगा। तो मैं ऑनलाइन पे गया तो यहाँ पे बहुत कुछ जो नोटिफिकेशन है उनका साउंड्स दिखाई दे रहा है। तो हम यहाँ से कुछ भी दे सकते हैं। तो मैंने यही दिया। तो जिसको डिस्प्ले पे नोटिफिकेशन शो नहीं हो रहा है वो उन लोगों को भी यही करना है। यहाँ पे नीचे जाके डिफ़ॉल्ट पे रहने देना है उस सबको। यहाँ पे जैसा है सबको वैसे ही रहना है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये लाइट के बारे में है। तो यहाँ पे जो व्हाट्सएप की जो कॉल आएगा उसका रिंगटोन भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो आप। तो यहाँ पे आपको एक और मिलता है, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रहने देना। यहाँ पे जैसे सेटिंग्स है सबको ऐसे ही रहने देना, सबको डिफ़ॉल्ट में रह देना, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी कॉन्वर्सेशन टोन्स यहाँ पे और यूजिंग हाई नोटिफिकेशंस यहाँ पे सब कुछ ऑन कर देना, ठीक है। तो आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना लाइक और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना, क्योंकि ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको हैकिंग से रिलेटेड, न्यू एंड्रॉइड एप्लीकेशन से रिलेटेड, इंटरनेट से रिलेटेड आपको जानकारी लेना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आपको ढेर सारे वीडियोस इस चैनल पे देखने को मिलते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।